Greetings, class 7. In this video, we are coming to learn about section 2, unit 6, lesson 2, Rue at the ceremony. It's a question answers with back exercise. And this is the second part of the video. In the first part, I taught you word to word explanation. This is the lesson of Living English Ratna Sagar publication. So let's come to its solution. And I have already uploaded solution with the word to word explanation videos on the channel. If you would like to watch those videos, you can subscribe the channel, go to the playlist and check classes 7th and 8th. So let's come to the solution here. The very first question is tick the most appropriate option. So the very first is the baby began to whimper because she was felt left out. Second one is given here, the lines he would bring for their aunt and cousins show that. What it shows that? It shows that Rue and Dami loved the gifts from her. And the third one is Rue trailed sadly to the bathing place because he would miss welcoming his uncle and cousin. C is the correct option. And the fourth one is the head priest let Rue miss the water ceremony because the head priest felt he was not fully prepared and would make a mistake. Question number B, in which there is given Dami wondered whether her cousin Har would be very different from them. So why does Dami wonder about her cousin? Why she was wonder? See, Dami wonders about her cousin as she thought that Har would be very different from them. And why would Har be very different from them? So the B is here, Har would be. Har is the name of cousin. H-A-R, Har. Har is the name of cousin. So Har would be different from them as he lives at Yor. Yor is that place where Har was living. Okay. So what is given? Har would be very different. Bhai, Har bahut jyada different hoga from them. Unse. Unse kin se? Rue se, Dami se. Aur unke jo other person the, unse bahut different hoga. Kyon hoga? As he lives, क्योंकि वो रहता था कहाँ पे? At your, your वो place था जो कि sea के cross में, मतलब जो sea को cross पूरा पार करने के बाद ये जगह आती थी, समुद्र पार जो जगह थी उसको वहाँ पे कौन थी, कौन सी जगह थी? वो your जगह थी वहाँ पे, which lay across the wide sea, जो कि बिल्कुल wide sea को across करके वहाँ पे ये था, इतनी बहुत दूर से वो ship में बैठ के, boat में बैठ के यहाँ पे आते थे. So that's why she thought that they are very different or her would be very different from them. Next is on another day, it would have been an honor and a pleasure to be talking, to be taking part in the ceremony. Means किसी अगर किसी और दिन ये ceremony होती तो इसमें participate करने में उसको बड़ा मजा आता, pleasure होता उसको. तो what ceremony is being referred to? भी कौन सी ceremony थी यहाँ पर? Water ceremony. Water ceremony is being referred to here. Through which they wanted to please the God. Means जिसके through वो God को please करना चाहते थे, God को खुश करना चाहते थे. The next question is what was different on that day? क्या different था उस दिन? That day was different for them as their uncle and cousin Har were coming with lots of toys. That's why it was a different day for them. Third is given what your mind is clearly somewhere else. But your mind is clearly somewhere else, the old man said, adjusting his shawl. So who was the old man? Who was the old man? The old man was the head priest. And second is, who was he talking to? He was talking to Rue. So old man was head priest and he was talking to Rue. The next question is, was he angry with the person he was talking to? No. No, he was not angry with the person he was talking to. The next is the C part. In this, you have to write what? Work with partner, talk in class, you have learned to read about the Indus Valley civilization. भाई आपने जो Indus Valley civilization उसके बारे में पढ़ा होगा, अब उसके बेस पे आपने टेबल को कंप्लीट करना है कि किन चीजों के बारे में आप ऑलरेडी जानते हैं या कौन सी ऐसी न्यू थिंग आई है जो आपने इस लेसन में ही पढ़ी है. सो अबाउट द सिटी, कौन सी सिटीज के बारे में आप ऑलरेडी जानते हैं? जैसे मोहनजोदड़ो के बारे में जानते हैं तो आप वो यहाँ पे डाल दीजिए. अगर किसी और चीज के बारे में जानते हैं वो आप यहाँ पे डाल सकते हैं. रीड इन द लेसन, लेसन में आपने क्या रीड किया? इंडस वैली के बारे में रीड किया है या मोहनजोदड़ो के बारे में रीड किया है? सो दैट यू कैन राइट हियर. द नेक्स्ट इज अबाउट द ट्रेड, भी कौन सा ट्रेड के बारे में आप ऑलरेडी जानते हैं? क्लोथ का ट्रेड हो गया, टॉयज का ट्रेड, आप ऑलरेडी पहले के ट्रेड के बारे में जानते थे कि कैसे होता है.
लेकिन कौन सा ट्रेड है जो जस्ट आपने इस लेसन में पढ़ा है, डिफरेंट डाइड क्लोथ की, बहुत डिफरेंट कलर की, डिफरेंट वराइटीज की मटेरियल की जो यहाँ पर थी ना वो डाई यूज की जाती थी, तो वो यहाँ पे थोड़ा सा क्या है हमने लेसन में ही रीड किया. अबाउट पीपल्स लाइफ, लोगों की लाइफ कैसी थी, हम क्या जानते थे भी लोगों की लाइफ बड़ी सिंपल होती थी, बट इस लेसन में हमने पढ़ा कि हाई लिविंग स्टैंडर्ड भी यहाँ पे होता था. नेक्स्ट अनदर अगर कोई इन्फॉर्मेशन है दैट यू कैन राइट हियर लाइक नो ऑलरेडी, क्या हम ऑलरेडी जानते कि पहले जो वो क्लीनलीनेस ज्यादा होती थी, ओके नीट एंड क्लीन सिटीज हुआ करती थी. और यहाँ पर रीड इन द लेसन, लेसन में हमने क्या रीड किया, सिटीज वेल डिजाइन, जो सिटीज है वो वेल डिजाइन थी यहाँ पे जो हमने लेसन में रीड किया. लेट्स कम टू डी पार्ट. What did Dami and Roo's family eat for their morning meal? Morning meal में morning जो breakfast था उसमें उन्होंने क्या लिया? Dami and Roo's family ate the dishes of fruit. उन्होंने morning में क्या लिया? Eat the dish of उन्होंने food की dishes ली, fruit dish ली and drank the barley broth. उन्होंने जो barley broth था वो उन्होंने लिया. Barley broth means क्या होता है? A thick soup of vegetable and barley. जो जौ होती हैं और जो vegetables होती हैं उसका जो soup बनता है, जो thick soup बनता है उसको बोलते हैं बार्ले ब्रॉथ. नेक्स्ट इज गिवन डिस्क्राइब द बाथिंग रूम इन रूज हाउस. रू का जो घर था वहां पे जो बाथिंग के लिए जो रूम यूज होता था उसको अपने यहाँ पे डिस्क्राइब करना है. द बाथिंग रूम वॉज इन अ कॉर्नर ऑफ द कोर्ट यार्ड लार्ज अर्थन वेसल. मतलब जो बाथरूम था वो एक कॉर्नर में था, कोर्ट यार्ड के आंगन के एक बिल्कुल कॉर्नर में था. लार्ज अर्थन वेसल्स, वेसल्स मीन्स यहाँ पे क्या कि जो शिप टाइप होती है या फिर जो बोट टाइप थी उसके अंदर वाटर फील किया हुआ था इन्होंने यहाँ पर एक कॉर्नर में उसको रखा हुआ था. कॉर्नर में वो कॉर्नर कहाँ पे था? ब्रीक लाइंड रूम, जो ब्रीक से बने हुए थे, जो ईंट से बनी हुई जो रूम की लाइन थी वहां पे उन्होंने उसको रखा हुआ था. मतलब जो ब्रीक थी, जो ईंट की बनी हुई दीवार थी उसके उसके पास उन्होंने नीचे उसको रखा हुआ था शिप में. मतलब एक बोट टाइप था, बोट के अंदर उन्होंने वाटर को डाल रखा था. अ स्मॉल ड्रेन रन, और आपको पता है जैसे बाथरूम्स होती तो वहां से ड्रेनेज के लिए कोई ना कोई मतलब पाइप वगैरह निकालते, तो यहाँ पर इन्होंने मतलब बिल्कुल दीवार के नीचे नीचे, वॉल के बिल्कुल नीचे नीचे, वन एज ऑफ द रूम, रूम के बिल्कुल नीचे वॉल के नीचे से उन्होंने एक जो ड्रेनेज के लिए निकाल रखी थी. लीडिंग टू अ स्मॉल आउटलेट दैट carried the water to the main drain on the street outside the house. जो कि ये जो small outlet था, जो small सा इन्होंने जो drainage के लिए निकाल रखा था water की supply के लिए, bathroom से पानी बाहर निकालने के लिए जो drainage की इन्होंने facility की थी वो बाहर जाके, house से बाहर जाके जो main street थी उसके अंदर जाके वो मिल जाता था. Next, why did Roo suddenly lose his appetite? अपनी hunger, अपनी भूख को कैसे भूल गया? Roo suddenly lost his appetite or hunger at the thought, जब उसने सोचा of facing the strict eyes of head priest, कि जो ये सोच के ही कि उसको head priest की जो strict eyes उनका सामना करना पड़ेगा, उनको face करना पड़ेगा, ये सोचते उसकी भूख भाग जाती है. And following the rigidly laid out ritual that he had been taught, और उसको वो सारी चीजें करनी पड़ेंगी जो उसको सिखाया गया था कि ritual में, ceremony में उसको कैसे कैसे क्या क्या करना है. The next one is the D part is completed. Now come to E part. In E part, what's given here? He grew pale. भी उसका चेहरा बिल्कुल पीला पड़ गया. तो आपका चेहरा कब पीला पड़ता है? I go pale whenever I do mistake. जब मैं कोई mistake करती हूँ तभी तो मेरा चेहरा पीला पड़ जाता है. Faults करती हूँ या फिर मैं गलती करते हुए या झूठ बोलते हुए पकड़ा जाता हूँ तो. So I have written these three faults. You can write many more here. As according to you, कि आपका चेहरा कब पीला पड़ जाता है तो आपको लिख देना है. I go pale whenever I do that kind of thing. Okay, so mistakes जब करते तब चेहरा पीला पड़ जाता है, fault करते हैं या caught while telling lie या फिर चोर वो जो झूठ बोलते पकड़े जाते तब हमारा चेहरा पीला पड़ जाता है. Roo became pale. अब Roo कब पीला पड़ जाता है? Roo became pale because suddenly he remembered that the head priest said him to assist the ceremony at that afternoon. So means उसका चेहरा कब पीला पड़ जाता है? जब suddenly उसको एकदम से याद आता है कि ओ हेड प्रीस्ट ने मुझे कहा था कि आज तो उसको असिस्ट करनी है सेरेमनी इसी आफ्टरनून में आज ही. और उस दिन उसको किसके साथ किसको मिलने जाना था? हर को और अंकल को उसको मिलने जाना था, उनका वेलकम करने जाना था. बट क्या हुआ कि उसी दिन उसको सेरेमनी में भी जाना था तो ये एकदम से याद आते उसका चेहरा पीला पड़ जाता है. द नेक्स्ट क्वेश्चन इज द सेकेंड वन. इन द सेकेंड क्वेश्चन टू स्ट्रेटन हिज ड्रूपिंग शोल्डर्स, मतलब अपने जो लटके हुए कंधे थे उनको स्ट्रेट करना, बिल्कुल सीधे करना. व्हाट डू मीन बाय दैट? व्हाई वर हिज शोल्डर्स ड्रूपिंग, उसके शोल्डर्स जो थे वो ड्रूपिंग क्यों थे?
क्यों लटके हुए थे, क्यों झुके हुए थे यहाँ पर? His shoulders were dropping because initially or heartily, मतलब भाई heartily मन से जो था initially वो क्या चाहता था, he wanted to meet, मिलना चाहता था और welcome करना चाहता था हर, उनका जो cousin हर था उससे and his uncle और उसके जो uncle थे उनका, वो welcome भी करना चाहता था और उनसे मिलना भी चाहता था. But the same day, लेकिन उसी दिन he had to assist to the ceremony, उसी दिन उसको ceremony भी attend करनी थी, सेरेमनी में पार्टिसिपेट करना था, गॉड को प्लीज करना था, गॉड को हैप्पी करना था. ही वॉज ट्राइंग टू स्टैंड इरेक्ट, तो वो पूरी कोशिश कर रहा था इरेक्ट मीन्स स्ट्रेट खड़े होने की. एज ही एंटर्ड द ग्रेट बाथ, जैसे उसने उस महास्नान में क्या किया, एंटर किया. एंड वॉन्टेड टू मूव पर्पजली, और पर्पजली मतलब क्या पर्पज था उसका यहाँ पर, टू असिस्ट द सेरेमनी, सेरेमनी को असिस्ट करने के लिए पर्पजली वो यहाँ पर आगे की तरफ बढ़ने लग जाता है. So elegant means, what do you mean by elegant here? Elegant means here stylish and graceful. The next is about the primitive village. What does Dami means to say primitive village here? So the primitive means not developed. Primitive means यहाँ पर क्या कि जो developed नहीं होते वो. So Dami felt that the villages were primitive. Dami क्यों सोचते हैं जो villages थे वो primitive थे? As she never been out of the city, क्योंकि कभी city से बाहर ही नहीं गई थी. River bath was unthinkable for her. और river में बात करने के बारे में तो उसने कभी ना तो पढ़ा था ना कभी सुना था यहाँ पर, right? नेक्स्ट इज एफ क्वेश्चन, लुक एट दिस वर्ड. अब इन वर्ड्स की तरफ देखना, देखो यहाँ पर बहुत सारे वर्ड बने, जैसे साइटिंग लिखा हुआ है, साइट्स लिखा है, साइटेड लिखा हुआ है. तो ऐसे ही आप साइट वर्ड से कुछ ना कुछ ऐड करके कौन से वर्ड बना सकते हो वो आप यहाँ पर लिखेंगे. आई हैव गिवन यू थ्री वर्ड्स, यू कैन राइट एनी वन हियर इन दिस ब्लैंक, लाइक आई साइट, इन साइट, गन साइट. नेक्स्ट इज लाइक अटेंडेंस, अटेंशन, अटेंड. सो अटेंड वर्ड से बनने वाले वर्ड जैसे अटेंडेड, अटेंडिंग. सो एनी वन यू कैन राइट हियर. नेक्स्ट इज ब्रेथिंग, ब्रेथिंग से ब्रेथ, ब्रेथ से रिलेटेड क्या, जैसे ब्रेथ हो गया, ठीक है, ब्रेथलेस हो गया, ब्रेथ इन और ब्रेथ आउट. सो आई हैव गिवन एक्स्ट्रा वर्ड्स टू यू, यू कैन सिलेक्ट एनी वन अकॉर्डिंग टू यू. द नेक्स्ट वन इज ईगर, ईगर से रिलेटेड कौन से वर्ड्स बनेंगे, लाइक ईगरली और ईगरनेस. आई हैव गिवन टू एंड टू यू हैव रिक्वायर्ड हियर. द नेक्स्ट वन इज जी पार्ट. सो वट इज गिवन हियर इन दिस क्वेश्चन, वट यू हैव टू डू, यू हैव टू फर्स्ट यूज कंजक्शन in the two sentences, like in one sentence. One sentence में आपको two sentence given है, उनके बीच में आपने conjunction use करना है, उसके बाद उसको उस full sentence को पूरा करना है. जैसे the hornbill festival is held near Kohima, Nagaland and celebrated. अभी and मैंने connector use करके सेकेंड सेंटेंस को इसके साथ ऐसे कनेक्ट कर दिया. ओके, ऐसे मैंने यहाँ पे द फेस्टिवल ऑफ इट्स नेम टू इंडियन हॉर्नबिल बिकॉज, अब मैंने यहाँ पे बिकॉज का यूज कर दिया. एंड नेक्स्ट यहाँ पे मैंने सो का यूज किया, मीन्स टू सेंटेंसेस के बीच मैंने कंजक्शंस का यूज किया यहाँ पे. ओके, एंड नेक्स्ट लाइक गवर्नमेंट फेस्टिवल एम्स टू प्रिजर्व, तो यहाँ पर जैसे फोर वर्ड का मैंने यहाँ पे यूज किया. सो लाइक दिस आई हैव कनेक्टेड द सेंटेंस, मीन्स मैंने टू सेंटेंसेस को वन सेंटेंस में कन्वर्ट कर दिया, नंबर वन, टू, थ्री, फोर. नाउ यू हैव टू राइट ऑल द सेंटेंसेस इन द पैराग्राफ. अब आपने नंबर वन, टू, थ्री हटा के जस्ट आपने नंबरिंग हटानी है और सारी लाइन्स को एज इट इज लिखना है. जस्ट आपने फुल स्टॉप की जगह फुल स्टॉप लगाना है और बाकी आपने एज इट इज ये लाइन कर, मीन्स ये लाइन्स बिल्कुल एज इट इज है, कोई चेंज नहीं है, जस्ट मैंने इनकी नंबरिंग हटाई यहाँ पे. एंड आई हैव रिटन इट जस्ट लाइक अ पैराग्राफ. The next one is H1, H part. So you have to use conjunctions here. So what is given here? Like he, we will go to the gym. हम जिम जो है वो जाएंगे. So I come at lunch time. So I have used here. Second, he come out of the conference room when the meeting will be over. So I have used when here. Next, go to bed now. If you want to get up early in the morning. So if I have used here. Do not return the library book because I have to read it. And the last question is that you have to frame sentences and you are going to take an interview of an old person. यहाँ पे आप किसी, जैसे आपने अपने grandfather का, uncle या aunt का interview लिया और आपने उसमें कुछ ऐसे questions पूछे जिसमें कि क्या होता है, जिसमें आपको ये given होता है कि भी आपके time में पहले कैसे कैसे चीजें होती थी.
तो आपके इसमें क्या क्या, जैसे फर्स्ट क्वेश्चन आप पूछ सकते हैं कि व्हाट वर द सोर्सेज ऑफ वाटर इन एंशिएंट टाइम, भी पुराने टाइम में, भी आपके टाइम में जो वाटर सोर्सेज थे वो क्या क्या थे। तो जैसे इनका आंसर दिया कि पहले वेल्स होते थे, कुएं होते थे, रिवर्स होते थे, हैंडपंप्स होते थे, यही वाटर का सोर्स होते थे। ये उनका आंसर है जो इंटरव्यू में उन्होंने दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन आप अपने जो पर्सन है, जो ग्रैंड फादर है, ग्रैंड मदर, उनसे क्या पूछ सकते हैं, व्हाट वर द मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट इन एंशिएंट टाइम, भी आपके टाइम में, पुराने टाइम में क्या क्या मीन्स ऑफ ट्रांसपोर्ट होते थे। तो जैसे पहले टोंगा होता था, बुल्लो कार्ट होती थी, हॉर्स कार्ट होती थी, तो ऐसे जो पहले टाइम में, पहले के जमाने में टाइम यूज होती थी चीजें, वो आप यहाँ पर लिख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आप उनसे क्या पूछ सकते हैं, लाइक व्हाट वर द सोर्सेज ऑफ लाइट इन द एंशिएंट टाइम, भी लाइट के क्या क्या सोर्स थे पहले। तो पहले लैंप्स होते थे, लालटेन होती थी, दिया होता था, कैंडल होता था, मेन सोर्स ऑफ लाइट थे। आजकल तो दिया और कैंडल जस्ट ओनली डेकोरेशन के लिए यूज होते, बट पहले क्या था, लैंप्स, लालटेन, दिया, कैंडल, ये सारी चीजें लाइट का सोर्स होती थी। नेक्स्ट इज व्हाट काइंड ऑफ टॉयज वर मेड इन एंशिएंट टाइम, भी किस मतलब किस चीज से बनते थे एंशिएंट टाइम में टॉयज। जैसे आजकल प्लास्टिक के बन जाते हैं, रबड़ के बनते हैं, लेकिन पहले जो आजकल वुड के भी बन जाते हैं, लेकिन पहले क्ले से, मिट्टी से टॉयज बनते थे, क्ले से। एंड द लास्ट क्वेश्चन यू कैन आस्क लाइक हाउ द चिल्ड्रन वर शोइंग रिस्पेक्ट इन द एंशिएंट टाइम, भी पुराने टाइम में, पहले के टाइम में, पास्ट टाइम में जो बच्चे थे वो लोगों के सामने रिस्पेक्ट कैसे शो करते। जैसे आजकल हम बोल देते हाय, हेलो, गुड मॉर्निंग बोल देते हैं, लेकिन पहले क्या करते थे, दे बेंट डाउन, वो बिल्कुल नीचे झुकते थे, अपने आप को झुकाते थे, एंड टच द फिट ऑफ द सीनियर, और अपने उस सीनियर के पैरों को टच करते थे अपने हेड के साथ, मतलब अपना सर उनके पैरों में रख देते थे, और इस तरह से पूरी अच्छे से उनको क्या करते थे, ग्रीट करते थे, उनको रिस्पेक्ट करते थे। सो दिस इज द सॉल्यूशन ऑफ दिस चैप्टर। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग द वीडियो। इफ यू आर हैविंग एनी काइंड ऑफ रिक्वायरमेंट, यू कैन राइट इन द कमेंट बॉक्स। थैंक यू सो मच गाइज।